हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अमित ऑडियो। तो आज आप लोगों को लिए लेके आ गया हूं मेरा एक खुद का हैंडमेड एम्पलीफायर 200 वाट का, और उसी के साथ एक हैंडमेड स्पीकर जो कैबिनेट में फिटिंग करके फुल साउंड टेस्ट दिखाएंगे। और उसी के साथ एम्पलीफायर कैसा बना है और उसका साउंड कैसा है, फुल डिटेल्स वीडियो इसी वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगा। और सेम ऐसे ही रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहूँगा इसी चैनल में, तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए, तब ऐसा वीडियो मैं भी मोटिव होऊंगा लाने के लिए। तो ठीक है, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये आपका 200 वाट का स्टीरियो एम्पलीफायर है, ठीक है। और कस्टमर का डिमांड था इसके साथ दो JBL मॉडल में दो बॉक्स भी जाएगा। इसके साथ 200 वाट का एक एक बॉक्स में 200 वाट का 12 इंच का ऊपर लगा हुआ है। और चलिए दिखाता हूँ अंदर का क्या क्या सामान यूज़ किए हैं और कैसा क्या वायरिंग है। चलिए फ्रेंड्स, हम खोल के दिखाते हैं क्या अंदर हम लोग क्या क्या यूज़ किए हैं। इसमें देखिए एक आपका 200 वाट का स्टीरियो एक नासा ब्रांड का बोर्ड यूज़ किए हैं, ठीक है। और इसमें आपका एक नासा ब्रांड का ट्रांसफार्मर भी यूज़ है, फैन है, बनाना टर्मिनल है, ठीक है। और स्विच भी अच्छा पोजीशन का लगाया हूँ। और इसका जो सामने मॉड्यूल है ये भी आपका पगरिया कंपनी का है। देखिए इसमें सामान जो जो यूज़ किया है अच्छा कंपनी का यूज़ किए हैं। वायर भी आपका देखिए मोटा गेज का यूज़ किए हैं। और काम का फिनिशिंग देख लीजिए आप लोग कैसा हुआ है। अगर किसी को ऐसा कस्टमाइज एम्पलीफायर का ज़रूरत है तो मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और चलिए एक साउंड टेस्ट आप लोगों को सुनाता हूँ। देखिए सिस्टम को ऑन कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें फैन भी चालू हो गया। देखिए कोई भी हमिंग का साउंड नहीं है। देखिए इसमें अभी कोई भी हमिंग का साउंड नहीं है। देखिए फुल वॉल्यूम दे दिया तब भी कोई नॉइस नहीं है, कोई हमिंग का साउंड नहीं है। देख लीजिए कोई भी हमिंग और कोई भी नॉइस नहीं है, ठीक है। ये वायरिंग ठीक ठाक और अच्छा करके वायरिंग करने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है, ठीक है। चलिए एक नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक लगाते हैं। तो म्यूज़िक स्टार्ट कर रहा हूँ। आप लोग हेडफोन यूज़ करिएगा, ठीक है, नहीं तो साउंड का क्वालिटी समझ में नहीं आएगा।
फ्रेंड्स, साउंड तो आप लोगों को समझ में आ गया कैसा साउंड है, क्वालिटी। और किसी को अगर ऐसा कस्टमाइज एम्पलीफायर चाहिए तो मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। डिस्प्ले में मेरा नंबर दिया हुआ रहेगा, ठीक है। आज का वीडियो इतना तक ही, ठीक है।